मेरठ से नेक्स्ट कॉलर है माया। स्वागत है माया जी। हेलो। हेलो। बताइए, सवाल करिए। हकीम जी से बात करनी थी। बात कीजिए। जी माया जी। हाँ हकीम जी, राम राम। जी जय हिंद, आदाब। मैंने ना जैतून का सिरका मंगाया है, हम्म। तो वो मुझे 1-1.5 महीने से खांसी, मतलब 2 महीने करीब हुई, खांसी जुकाम नहीं जा रहा, तो उसमें ले सकती हूँ कि नहीं ले सकती? हाँ, इसमें लहसुन और अदरक का जूस मिलाकर आप ले सकते हैं। तो उसके लेने का तरीका होगा कि फिर आपको 2 बार नहीं 3 बार लेना होगा, सुबह दोपहर शाम खाने के पश्चात। तो ये आपकी नज़ला खांसी की भी खबर बहुत जल्द देगा, वो भी ठीक होना मुमकिन है।